الحمد لله والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين الحمد لله والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ما كان محمد أبا أحد من رجالكم ولكن رسول الله وخاتم النبيين وكان الله بكل شيء عليما صدق الله العظيم اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد وبارك وسلم اللهم صل على سيدنا محمد النبي الأمي وعلى آله وأصحابه وسلم میرے معزز مسلمان بزرگو عزیز بھائیو آج 6 ستمبر کل 7 ستمبر یہ دونوں ہی دن پاکستان کی تاریخ میں ایک نمایاں حیثیت رکھتے ہیں 6 ستمبر وطن کے سپاہ نے جرأت اور بہادری ایمان تقوی جہاد فی سبیل اللہ اس جذبے سے سرشار ہو کر اور قومی یکجہتی اور قومی اتفاق کی طاقت کے ساتھ دشمن کے ناکام عزائم خاک میں ملا یہ بھی وطن عزیز کی ایک تاریخ ہے 1965 میں کہ وطن عزیز کے سپاہ نے اپنی جرأت اور بہادری شہادت کے جذبے ایمان کی طاقت جہاد فی سبیل اللہ کا مبارک جذبہ اس طاقت کے ساتھ جب وہ کھڑی ہوئی تو دشمن اس کے سامنے ڈھیر ہوا اور پھر اس دور میں وطن عزیز اور یہ قوم یہ بھی متحد تھی یک جان تھی اپنی سپاہ کے ساتھ کھڑی تھی تو گویا کہ اس ملک کی دفاع کی جو سب سے پہلی دفاعی لین ہے وہ اس قوم کی یکجہتی ہے اس قوم کا اتفاق ہے اس قوم کا آپس کا اتحاد ہے دشمن جب بھی اس کے دفاع پہ حملہ آور ہوگا سب سے پہلے اس کی یکجہتی اور اس کے اتفاق پر حملہ آور ہوگا پہلے وہ اس دفاعی لین پہ حملہ آور ہوگا پہلے وہ اس کی اس طاقت کو ختم کرے گا 1965 میں اگر سپاہ نے اور پاکستان کی افواج نے اپنے اس مبارک جذبے کے ساتھ دشمن کو شکست دی ہے تو اس کے ساتھ اس پوری قوم کا آپس کا اتحاد اور آپس کی یکجہتی اور یہ پوری قوم متحد اپنی سپاہ کے ساتھ کھڑی تھی تو دشمن نامراد تو یہ وطن عزیز اللہ کی ایک نعمت اور اس کی دفاعی لین ہمارا آپس کا اتفاق اور ہم سب کی ذمہ داری کہ ہم کسی طرح بھی اس یکجہتی کو اور اس دفاعی لین کو خطرے میں نہ ڈالیں بلکہ اسے مضبوط بھی کریں اور اس کی حفاظت بھی کریں 1965 کا وہ جذبہ اور وہ کردار ہمارے لیے مشعل راہ ہے کہ اگر ہم نے اس ملک کی حفاظت کرنی ہے اور اسے محفوظ رکھنا ہے اور اسے طاقتور بنانا ہے تو پھر ہمیں اپنی یکجہتی کی حفاظت کرنی ہوگی اپنی اتفاق کی حفاظت کرنی ہوگی ہمیں اس طاقت کو مضبوط کرنا ہوگا ایک طرف تو یہ 6 ستمبر ہے اور دوسری طرف جیسے وطن عزیز کی حفاظت 6 ستمبر میں قربانیوں کے ساتھ ہوئی جذبے کے ساتھ ہوئی اسی طرح 7 ستمبر کو
मुसलमानों के अकीदे की हिफाजत हो, मुसलमानों की अकीदे की हिफाजत हुई। इस्लाम की पूरी इमारत जिस अकीदे पे खड़ी है वो अकीदा खत्म नबूवत का बुनियादी अकीदा। अगर अकीदा खत्म नबूवत पर ईमान न रहे तो इस्लाम की पूरी इमारत गिर जाती। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाया करते थे, मेरी उम्मत में 30 दज्जाल कज़्ज़ाब पैदा होंगे, सारे झूठे होंगे और वो नबूवत का दावा करेंगे। 30 दज्जाल कज़्ज़ाब पैदा होंगे, सारे झूठे होंगे, नबूवत का दावा करेंगे। मैं आखिरी नबी हूं, मेरे बाद किसी नबी ने नहीं आना। हज़रत सिद्दीक़ अकबर रज़ी अल्लाह तआला के ज़माने में जो सबसे पहले इस्लामी जिहाद हुआ वो मुसैलमा कज़्ज़ाब के मुकाबले में यमामा के मकाम पर हुआ, जिसे जंग यमामा तारीख़ इस्लाम में इस नाम से याद किया जाता है। और सहाबा रिज़वानुल्लाह अलैहिमैन ने सबसे ज़्यादा कुर्बानी इस अकीदे की हिफाजत के खातिर दी। 700 सहाबा और सारे के सारे हुफाज जिनका लकब था अहले कुरान, वो सारे के सारे इस गज़वे में शहीद हुए। हज़रात सहाबा रिज़वानुल्लाह अलैहिमैन ने जिस अकीदे की खातिर सबसे ज्यादा जाने और शहादतें दी उस अकीदे खत्म नबूवत की खातिर, 700 एक जंग यमामा के मौके पे। अब सलातो वसलाम के दौर से ये सिलसिला चला आ रहा था कि जो शख्स नबूवत का दावा करता इस्लामी हुकूमत उसका सर कलम कर दिया करती थी। इस उम्मत का सलूक ऐसे लोगों के साथ हमेशा ये रहा है। इस बर्रे सगीर में 1857 में अंग्रेज ने यहां लाखों मुसलमानों को शहीद किया, लेकिन वो इस्लाम की बुनियाद इस्लाम को ना खत्म कर सका। उसने एक नई मुअस्सिर तदबीर शुरू की कि मुत्तहिदा हिंदुस्तान में एक वकील कादियान के गांव से उसे खड़ा किया। मुत्तहिदा हिंदुस्तान था, कादियान इस मुत्तहिदा हिंदुस्तान का एक गांव था, वहां से एक वकील खड़ा किया जिसका नाम था मिर्जा गुलाम अहमद। उसने मुसलमानों के जज्बात से आहिस्ता आहिस्ता खेलना शुरू किया, कभी महदियत का दावा किया, कभी अपने आप को मसीह मऊद मसीह कहने लगा, फिर उसने दावा किया नबूवत का कि बगैर शरीयत के मैं नबी हूं, बढ़ता चला गया। फिर उसने साफ ऐलान कर दिया जो उसके तमाम लिटरेचर में कादियानी लिटरेचर में ये सब कुछ मौजूद है कि मैं नबी हूं, मैं रसूल हूं, मेरी तरफ वही आती है और मेरी तरफ नए मसाइल भी आए हैं। और उन नए मसाइल में एक मसला यह भी है कि जिहाद आज के बाद से मंसूख हो गया। अंग्रेज का खुद काश्ता पौधा था, अंग्रेज का खड़ा किया हुआ यह फितना था। अल्लामा इकबाल रहमतुल्लाह अलैह ने अंग्रेज से कहा कि तुम मर्दुम शुमारी में इन्हें मुसलमानों में शामिल मत करो, क्योंकि न इनका अकीदा हमारे साथ है, न इनकी इबादत हमारे साथ है, न इनका कलमा हमारे साथ है, न इनकी माशरत हमारे साथ है, इनका मुसलमानों से कोई ताल्लुक नहीं, ये अलग अकलियत है। लेकिन अंग्रेज कहाँ मानता, उसका तो मकसद ही ये था कि ये मुसलमानों में मिलजुल के रहें और मुसलमानों के खिलाफ साजिशें करें। उसने तो इस फितने को खड़ा ही इसी किया और उसने अपने तमाम वसाइल इस फितने को अबियारी के लिए और इसे ताकतवर बनाने के लिए लगाए। और आज पूरी दुनिया में इस फितने के मराकज मौजूद हैं जो मुसलमानों में रहकर कुफर का जहर उगल रहा है।
मुसलमानों में रहता है और कुफर का जहर मुसलमानों में फैला रहा है। इस पाकिस्तान में जो वतन अजीज बना तो यहां 1953 से लेकर 1974 तक एक तहरीक चली इन्हें गैर मुस्लिम करार देने के लिए। गैर मुस्लिम तो थे ही, लोग बस औकात कहते हैं किसी को गैर मुस्लिम बनाना फलां का काम है। अरे ना मियां, गैर मुस्लिम तो आदमी खुद अपने अकीदे और नजरियात की वजह से बताता है। अहले इल्म तो सिर्फ बताते हैं कि इस अकीदे से आदमी मुसलमान नहीं रहता, वो तो मुसलमानों की ईमान की हिफाजत करते हैं कि इस अकीदे के होती हुई है, इस नजरिए के होते हुई है ये मुसलमान नहीं रहता। कोई किसी को गैर मुस्लिम और काफिर नहीं बनाता, काफिर तो खुद अपने नजरिए और अकीदे से आदमी बनता है। 53 से लेकर 74 तक तहरीक चली और मुसलमानों ने 10,000 से जायद कुर्बानियां दी इस तहरीक में। लेकिन खुश नसीबी थी कि मुसलमानों के तमाम मसालिक और तमाम अवाम और उलमा की सरपरस्ती और कुर्बानी इसके नतीजे आए कि 1974 में पाकिस्तान के कानून साज असेंबली से उसके वक्त जिस तबके के पास इक्तदार था उनके पास जब अहले इल्म के दलाइल आए और तमाम मसालिक का आपस का इत्तेफाक सामने आया तो वो भी इसके कायल होने पे मजबूर हुए। जब उनके सामने ये दलाइल ये भी आए कि कादियानियों का तो ये अकीदा है कि जो उनके मिर्जा कादियानी की नबूवत पर ईमान नहीं रखता वो मुसलमान नहीं, वो तो पूरी दुनिया के मुसलमानों को मुसलमान नहीं समझते। उनका तो ये अकीदा और नजरिया है कि अल्लाह की वही उस पर भी आती है, उसका तो ये नजरिया और अकीदा है कि उसके पास जदीद मसाइल की वही भी आती है, वो तो कुरान की बहुत सारी आयात को भी मस करके पेश करता है। तो उस वक्त के कानून साद असेंबली जिसमें बहुत कमजोर ईमान वाली भी थे और जिनका ईमान से बहुत कमजोर ताल्लुक भी था, जब अहले इल्म के ये सारे दलाइल इकट्ठे आए उसका सबका इत्तेफाक हुआ कि ये ग्रोह इसका मुसलमानों से कोई ताल्लुक नहीं। तो आज उस तारीख को 50 साल हो गए, 50 साल 1974 में और आज 1924, 50 साल होने को हैं जब मुसलमानों ने पाकिस्तान ने कानूनी तौर पर भी इस तबके को गैर मुस्लिम करार दिया और एक अकलियत करार दिया। लेकिन आज ये अकलियती हुकूक से भी महरूम है, इसलिए कि ये तबका आज तक अपने आप को अकलियत मानता नहीं है। अगर ये आज अपने आप को गैर मुस्लिम और अकलियत मान ले तो जैसे हिंदू सिख दीगर अकलियत हैं वो हुकूक इसे भी मिलेंगे। लेकिन ये जो आलमी इस्तेमार की साजिश है कि इसे मुसलमान ही रहना है और दुनिया कुफर की ताकत पीछे है कि इसे मुसलमानों ही के अंदर मुसलमानों ही के हुकूक देने हैं, अगरचे मुसलमानों के यहां ये कानून पास हो गया लेकिन अहले बातिल जिसने इस पौधे की परवरिश की, इसको काश्त किया और जिस फितने के पीछे अपने वसाइल लगाए उसका तो मिशन यही है कि ये मुसलमानों में रहे और मुसलमानों के खिलाफ साजिशें करे। तो उस तारीख को भी एक तारीख है वतन अजीज की जहां मुसलमानों ने बड़ी कुर्बानियां दी, बढ़िया कुर्बानी दी। लेकिन चूंकि आज नई नस्ल के सामने इसके हकायक सामने नहीं है तो आम मुसलमान ये समझते हैं कि ये भी शायद मुसलमानों के दीगर फिरकों की तरह एक फिरका है, दीगर मसलकों की तरह एक मसलक है। हालांकि इस फितने की बुनियाद कुफर पर है और इस्लाम के उस बुनियादी अकीदे के खिलाफ है जिस पर पूरे इस्लाम की इमारत खड़ी है, खत्म नबूवत,
मा काना मुहम्मदुन अबा अहदिन मिन रिजालिकुम वलाकिन रसूलुल्लाह व खातमन नबी। खुशियत है कि जो नबूवत का सिलसिला हजरत आदम से अलैहिस्सलाम जिसका आगाज हुआ उसका इख्तिताम मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर हुआ। आप उस मुबारक इमारत की सबसे आखिरी ईंट दर्जे की रिक्कत कल्ब दिल की नरमी रखने वाली और इंतहाई दर्जे की शफकत रखने वाली शख्सियत वो हैं खलीफतुल मोमिनीन हज़रत अबू बकर रज़ी अल्लाहु ताला अन्हु। लेकिन जब आपके सामने ये फितना मुसैलमा कज़्ज़ाब की शक्ल में आया तो आपने इस्लामी जिहाद का आगाज इसी फितने के मुकाबले में किया और इस फितने के मुकाबले में मुसलमानों ने बहुत बड़ी कुर्बानियां दी। तो वतन अजीज की तारीख में इस दिन की भी अपनी अहमियत है, इस दिन की भी बड़ी अहमियत है। जहां ये यौमे दिफा है और इसके पीछे कुर्बानियां और शहादतें हैं और मुसलमान कौम वतन अजीज की यकजहती और इत्तेफाक है, ये हमारे लिए मशरे राह है कि अगर अगर अपने मुल्क की हिफाजत करनी है तो हमें मुत्तहिद रहना पड़े। हमें इसी यकजहती के साथ और इसी ईमान और तकवा और जिहाद फी सबीलिल्लाह के जज्बे के साथ रहना होगा जब आप इस मुल्क की दिफा मजबूत कर सकते हैं। और 7 सितंबर का वाकया और तारीख ये भी हमारे लिए मशाले राह है, ये भी हमारे लिए मशाले राह है कि मुसलमानों के आपस के छोटे मोटे इख्तिलाफात ये आप अपने इल्मी दायरे के अंदर तो करें लेकिन इसे मुसलमानों के अंदर आपस के इफ्तिराक इंतिशार नफरतों का बायस ना बनाएं ताकि मुसलमान अपनी पूरी ताकत के साथ इस्लाम की मुकम्मल हिफाजत कर सकें। लेकिन जब मुसलमान फिरकों में बढ़ गए और छोटे छोटे फरूई इख्तिलाफात की बुनियाद पर नफरतों का शिकार हो गए तो फिर इस्लाम के जो बुनियादी अकायद हैं दुश्मन उन पर हमला आवर होगा और मुसलमान फिर उसका दिफा नहीं कर सकेंगे, मुसलमान उसकी हिफाजत नहीं कर सकेंगे। तो 7 सितंबर भी हमें यही सबक देता है कि हमें इत्तेफाक की ताकत, हमें कुफर की ताकतें उनकी साजिश पे नजर रखनी चाहिए और हमें बातिल की मुख्तलिफ किस्म के मकरो फरेब पे नजर रखनी चाहिए। आपस में हमने मुत्तहिद होना है और मुसलमान की तो शान यही है रुहमाउ बैनहुम अशिद्दाउ अलल कुफार रुहमाउ बैनहुम। कुफर के मुकाबले में तो मुसलमान बड़ा सख्त होता है लेकिन आपस में एक दूसरे पे बड़ा मेहरबान होता है। जहां देखो किसी की जबान की तलखी और किसी की जबान की सारी ताकत और किसी का जिसे कि किसी का सारा जोश और खरोश और जिसकी सारी तवानाइयां और वसाइल मुसलमानों के खिलाफ लग रही हैं, समझो इसके पीछे किसी बातिल की और किसी बदबख्त की साजिश है ताकि मुसलमानों में इफ्तराक इंतिशार पैदा करे। और जहां देखो कि इसकी सारी तवानाइयां मुसलमानों के खिलाफ नहीं कुफर के मुकाबले में है तो यही हक्कानियत की निशानी है, यही सच्चाई की अलामत है, यही हक सच का शियार है। और ये शियार कुरान ने बताया है अशिद्दाहु अलल कुफार रुहमाउ बैनहुम, कुफर के मुकाबले में सख्त और मुसलमान आपस में एक दूसरे पे मेहरबान। तो ये दोनों दिन हमें सबक और हमारे लिए मशगले राह हैं कि हम अपनी सोच और फिक्र और राय अमल को अपनी इस तारीख को सामने रख के आगे बढ़ाएं। अल्लाह ताला अमल की तौफीक नसीब फरमाए। वाखिर दावाना अलहम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन।